ये एचपी का लैपटॉप है। एचपी राइटबुक है। 8460P मॉडल नंबर है इसका। इसका मदरबोर्ड जो है ना वो वोल्टेज जो ओवर होने की वजह से ब्लास्ट हो गया है, तो ये मदरबोर्ड हमने इसका नया जो है ना वो परचेज़ किया है। इसको जो है ना मदरबोर्ड हम दूसरे वाला डालेंगे, न्यू वाला। उसके लिए इसको लैपटॉप को कंप्लीट जो है ना वो हमें ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये एचपी का लैपटॉप है। एचपी राइटबुक है। 8460P मॉडल नंबर है इसका। इसका मदरबोर्ड जो है ना वो वोल्टेज जो ओवर होने की वजह से ब्लास्ट हो गया है, तो ये मदरबोर्ड हमने इसका नया जो है ना वो परचेज़ किया है। उसको जो है ना मदरबोर्ड हम दूसरे वाला डालेंगे, न्यू वाला। उसके लिए इसको लैपटॉप को कंप्लीट जो है ना वो हमें ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाह स्टार्ट करते हैं इसको। ये इसका बैक कवर उतार लिया हमने। बैटरी उतार लेंगे इसकी। बिस्मिल्लाह, नीचे बैटरी उतर गई है। अब ये कंप्लीट स्क्रू उसके ओपन कर लेंगे। ये इसकी हार्ड की कैडी आ गई। बिस्मिल्लाह। अब ये स्क्रू उसके ओपन कर लेंगे, टोटल जितने भी हैं। ये डीवीडी निकाल लेंगे इसकी। ये डीवीडी निकल गई है इसकी। अब ये कंप्लीट स्क्रू उसके ओपन करते हैं। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह लेंगे। अब ये डी पैनल ओपन हो गया इसका। ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। अब इसके ये कंप्लीट जो है ना वो वायर्स वगैरह उतार लेंगे। सीमोस का जैक उतार लेंगे। ये एलईडी की स्ट्रिप है। बिस्मिल्लाह। ठीक है। ये मदरबोर्ड का स्क्रू ओपन करके अब मदरबोर्ड निकाल लेंगे बाहर। अच्छा, ये बोर्ड आ गया बाहर। अब इसका हीटसिंक वगैरह उतार के दूसरे मदरबोर्ड पर लगाएंगे। इस फिलहाल लीजिए, ये ब्लास्ट हुआ हुआ बोर्ड। तो अब हम इस बोर्ड के ऊपर प्रोसेसर रैम वगैरह लगा के तो उसको फिटिंग करते हैं। इस फिलहाल लीजिए, ये रैम वगैरह लगा ली है। तो अब इसको बोर्ड को मुकम्मल पैकिंग कर लेंगे इसकी। स्ट्रिप वगैरह लगा लेंगे, फिटिंग कर लेंगे इसकी। बिस्मिल्लाह लीजिए, फिटिंग हो गया इसकी। तो अब इसको ये पैक करेंगे कंप्लीट डी कवर लगा के। ठीक है, तो इसको डिस्प्ले ले लेंगे कंप्लीट पैक करके इसको। अब बिस्मिल्लाह लीजिए, ये पैक हो गया कंप्लीट। तो ये इसका बैक कवर लग गया है। ये बैटरी इसकी लग गई है। ये लॉक हो गई है। बिस्मिल्लाह। इसको ये चार्जर प्लग इन किया हमने। ये टर्निंग ऑन हो गया। फिर मैं पावर बटन पुश करता हूँ। ये ऑन हुआ है। नीचे डिस्प्ले इसका शो हो गया है। तो अब इसकी कंप्लीट विंडो वगैरह इसकी रन करके इसको वेरीफाई कर लेंगे। हाँ, बिल्कुल ओके हो गया ये। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।